हेलो दगड़ियों, नमस्कार। तो स्वागत है आप लोगों को एक बार फिर से मैं नई मिनी व्लॉग में। तो दगड़ियों आज मिनी व्लॉग स्टार्टिंग में करूँ रत्ती बयान और आप लोग मौसम देख सकते हैं आजकल लालमड़ा का सरो कने। और देखो यहाँ पे खिड़की ना हो तो क्या हम लोग बाहर पे बैठ के भी आनंद ले सकते हैं बारिश का। तो ऐसा कुछ मेरा मानना था यार जी। मैं बिहार में भाभी जो कुछ यार अच्छी तो फिर हम दिन में खाया खिचड़ और फिर भी बता जाए ब्याह पर थोड़ा बहुत मौसम साफ हो छी। और यहाँ रात के खाने की तैयारी होने लगी है और खंड वगैरह बड़े भी मूल खंड वगैरह खाए और यहाँ हूँ बगीचे आप जितना तैयारी। तो यहाँ मैं थोड़ा सा अपने मुंह को संवार रही थी, बालों को संवार रही थी। दोस्तों आज व्लॉग में इधर मिलना आप लोगों को बहुत नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक लीजिए बाय बाय।